पापा बहुत गर्मी लग रही है। तो बेटा मैं क्या कर सकता हूँ अब इसमें। एक काम करो 15 मिनट रुकते हैं, लाइट आ गई तो ठीक, वरना छत पे चलते हैं। मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, आएगी तुम सितारे कब आएगी तू, चलिया तो चलिया। सुनो जी, छत पे चलते हैं। बहुत तेज गर्मी लग रही है, लाइट तो आने से रही। हाँ चलते हैं। ये तोएंगे इत्तू बला तोएंगे छोएंगे छत पे हम छोएंगे। ज्यादा उछले मत, होएंगे छत पे भूत होएंगे। मम्मी डरा रहा है। अरे यार, तुम दोनों और माहौल गर्म करते हो, चलो चुपचाप। पास वो आने लगे जरा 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 जरा। कौन है वो कहाँ से वो आया, चारों दिशाओं में तेज सा वो छाया। अरे तो है कौन। मच्छर पापा मच्छर। हाँ ये मच्छर तो बहुत ही गुंडागर्दी दिखा रही हैं, पर तू टेंशन ना ले बेटे, स्वैग से करेंगे सबका। बोके जे मेरे पास मोर्टीन है बेटे। जे बात छाया ब्लू। बचना ए हसीनो तो मैं आ गया। रुक बेटा तू रुक। लगा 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 रे, लगा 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 रे, लगा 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 रे, लगा। अरे अरे अरे, क्या लगा है? चू चू तो कर ले जाके। बू। अरे यार, कैसे फटोले लड़के पैदा हुए हैं। चल चुपचाप। सपने में मिलती है तो कुड़ी मेरी सपने में मिलती है। कौन आ गई कौन आ गई कौन आ गई। लाइट आ गई, लाइट आ गई, लाइट आ गई। नजर में ढिंढोरा पिटवा देता ना। कंट्रोल मजनू कंट्रोल। ओ इचकिए छीते छी मालूम, जो तेरी खातिर तड़पे पहले से ही, क्या उसे तड़पाना